वो किसी और से प्यार करती थी, मगर उसके माँ बाबा ने जबरदस्ती उसकी शादी किसी और से करा दी। जिससे उसकी शादी हुई है वो लड़का ठीक नहीं है। वो अपने ससुराल से मायके आई है। ये कलाम उसके जज्बात बयान करती है जो वो अपनी माँ से कहना चाहती है, पर शायद वो कभी कह ना पाएगी। बड़े दिन बाद घर आई हो, क्या कुछ खिलाओगी या फिर ऐसे ही निहारती रहोगी? चोटी तो है, ठीक हो जाएगी माँ। अब कब तक मेरे चेहरे को संवारती रहोगी? सबसे कहा था कि गिर गई थी, उसी वजह से मेरे सर में चोट लग गई है। मगर सच तो तुम भी अच्छे से जानती हो माँ कि मेरी किस्मत ही मुझे ठग गई है। और किस्मत को दोष दूं भी तो कैसे? यहाँ तो मेरे अपने ही मेरी खुशियों के खिलाफ खड़े थे। ये देख लो करतूत अपने बेटे जैसे दामाद की, जिससे शादी कराने के लिए तुम लोग मेरे पीछे पड़े थे। आज अपने प्यार के पास होती तो 2 रोटी भले ही कम खाती, मगर खुशी से रहती। हम दोनों सह लेते प्यार से वक्त का हर सितम, मगर तुमसे एक शिकायत ना कहती। वो आया भी था तुम्हें अपने प्यार की दुहाई देकर कितनी बार समझाने को। वो जानता था कि पापा मानेंगे नहीं, फिर भी मेरे लिए वो आता था तुम सबको मनाने को। वो समझता था मुझे कि मैंने अपने बाबा के लिए कितनी बड़ी कुर्बानी दी थी, मगर इस कुर्बानी ने तो जान सच में उसकी ली थी। मगर हम सफर ऐसा मिला है जिसको मुझ पे आज तक एतबार ना हुआ। खेलता रहता है मेरे जिस्म से ही, मेरी रूह से उसे आज तक प्यार ना हुआ। तुम्हें और पापा को अपने फैसले पे बहुत गुरूर हुआ था, मगर पहली ही रात उसे नशे में धुत देखकर मेरा हर सपना चूर चूर हुआ था। मर तो गई थी मैं अपने प्यार से अलग होने के वक्त ही, मगर उसने मुझ अदमई पर भी किए जुल्म सख्त कई। देती रहती है ताने उसकी माँ मुझे मायके के, कहती है कि मेरा बेटा ये किसको ब्याह लाया है। देने को बैठे थे ना जाने कितने रईस अपनी लड़कियों को, इसके घर से तो बस नाम भर का दहेज आया है। अब तो तुम लोग खुश हो ना अपनी मर्जी मेरे ऊपर थोप कर? अब तो तुम्हारे दिलों को सुकून मिल गया होगा अपनी मोहब्बत की तरफ बढ़ते हुए मेरे कदमों को रोककर। हंसती रहती हूँ सबके सामने अपना गम छुपाने के लिए। मैं तो उसी दिन मर चुकी हूँ, जिंदा हूँ वक्त जमाने के लिए। जो हुआ सो हुआ, अब रोने से कोई फायदा भी कहाँ होगा। मगर एक बात याद रखना, छोटी बहन की शादी वहीं करवाना, उसका मन जहाँ होगा।